हेलो दोस्तों, वेलकम टू अशोक कुमार यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हमारे दुकान पे वीडियोकॉन का 21 इंची CRT टीवी ठीक होने के लिए आया है, जो कि कस्टमर का कहना है कि सर्दी है या मौसम ख़राब रहता है या बरसात होता है तो उसमें जो है ये चड़ पड़ का आवाज़ आता है और इसी फॉल्ट को दोस्तों जो है सही करना है। तो आप कैसे सही कर सकते हो, इसके बारे में दोस्तों जो है इस वीडियो में बिल्कुल सही तरीके से नॉलेज मिलेगा। अब सबसे पहले दोस्तों जो हम इसको चेक कर लेते हैं, तो सबसे पहले हम सीरीज लाइट का इस्तेमाल करेंगे कि हमारा ये स्टिल लोडिंग पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, हमारा टीवी ऑन है या बंद है। तो देख सकते हो हमारा जो EST है दोस्तों लगभग ऑन है, क्योंकि हमारा 100 वाट का जो बल्ब होता है वो जल रहा है। अब जो हम फेस में डाल देंगे, तो दोस्तों हमने फेस में डाल दिए हैं। अब देखते हैं हमारा टीवी सही तरीके से ऑन होता है कि नहीं होता है। तो देखते हो कि हमारा जो टीवी है दोस्तों ऑन हो चुका है। अब इसको खोलते हैं और आपको बताता हूँ कि जब किसी प्रकार से कोई भी कंपनी में आपके पास CRT टीवी रिपेयरिंग होने के लिए आता है और सर्दी का मौसम हो या बरसात हो रहा है, उसके वजह से हमारा टीवीओं के अंदर जो है चटपट का साउंड आता है, तो उसको कैसे सही कर सकते हो। तो दोस्तों टीवी का बैग खोल दिया हूँ और इसमें जो प्लेट लगा हुआ दोस्तों ओरिजिनल वीडियोकॉन का नहीं है, बशर्ते कि इसमें जो है प्लेट चाइना प्लेट लगा हुआ है। तो दोस्तों जब भी चटपट का साउंड आता है तो ज़्यादातर जो फॉल्ट होता है हमारा EST कैप के थ्रू जो होता है करंट बाहर निकलने लगता है, क्योंकि हमारा जो ट्यूब होता है दोस्तों सिलन पकड़ लेता है, यानी मॉइस्चराइजर आ जाता है। इसके वजह से जो होता है ये हमारा टीवीओ के अंदर ये चटपट का साउंड देखने को मिलता है। तो दोस्तों सबसे पहले जो है आप EST कैप को नया डाल दें तो इस तरह का जो फॉल्ट है दूर हो जाता है और कोई समस्या नहीं होता है। और ये डालने के बाद जो चटपट का आवाज़ आता है, तो देख सकते हो कि हमने जो है इसके ऊपर एमसील लगा के और इसको जो है सही तरीके से ट्यूब के ऊपर चिपका दिए, ताकि जो हमारा नमी यहाँ से यहाँ नहीं आएगा। तो इस हिसाब से भी दोस्तों जो है आप कामयाब कर सकते हो, जबकि चटपट चड़ का साउंड आता है हमारे टीवीओ के अंदर से। तो दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट जो है आप हाथ ना लगाएं, क्योंकि EST जो होता है यहाँ पे कई हज़ार वोल्टेज जो है यहाँ पे स्टोरेज होता है, इसको जो है करंट मारने का डर रहेगा। तो देख सकते हो हमारा EST जो है दोस्तों यहाँ से लीक हो चुका है, देख भी सकते हो ये कैप दोस्तों जो है लीक हो गया है, देख सकते हो। तो ये बदलना है, सबसे पहले आप इसको अनिवार्य समझें। और बाकी जो है एक और बताता हूँ कि आप ये बदलने के बाद जो है दोस्तों आप ये हमारा 202 का जो फ्री सेट लगता है इसको भी बदल दें। कई बार क्या होता है दोस्तों कि सही तरीके से हमारा एक्यूरेट जो 100 वोल्ट का सप्लाई होता है वो सही तरीके से नहीं बनता है, कभी अप एंड डाउन करता है। तो हमारा जो EST है दोस्तों ज़्यादा सप्लाई मिलने की वजह से ज़्यादा चटपट का आवाज़ करने लगता है। तो इस हिसाब से आप ये कैप आप प्लस जो है EST कैप अवश्य ये सप्लाई का फ्री सेट जो होता है ये भी डालें। अब जो है इसको निकालने का सबसे आसान तरीका बताता हूँ, डायरेक्टली आप इसके ऊपर हाथ ना डालें। ये हमारे पास दोस्तों जो है ये मल्टीमीटर है। अब यहाँ से एक पराड निकालेंगे और एक को हम अर्थिंग कर देंगे। तो दोस्तों ये अर्थिंग हो चुका है, देख सकते हो। इस हिसाब से दोस्तों जो है इसका करंट हट सकता है, नहीं दूसरा जुगाड़ नहीं होता, क्योंकि एक अर्थिंग देना पड़ता है और दूसरे में दोस्तों जो है हम यहाँ से इसको करंट दे के हटा देंगे। देख सकते हो ये कैप लगा हुआ है दोस्तों यहाँ पे। इस हिसाब से जो है आप इसका करंट जो एडजस्ट होता है निकाल सकते हो। तो दोस्तों ये जो है अब निकल चुका है। अब कैप को कैसे डालोगे बिल्कुल आसानी तरीके से, तो इसके बारे में आप दोस्तों सीख सकते हो। तो दोस्तों ये EST कैप आ गया है बाज़ार में, ये 15 के 20 के रुपये में मिल जाता है, जो कि आप अगर पैसा बचाना चाहते हो तो बचा सकते हो। घर पे डाल के इसमें कुछ करना नहीं पड़ता दोस्तों, बस एक दिमाग लगाना होता है कि आप कैसे इसको डाल सकते हो। तो इसके साथ में दोस्तों ये रबड़ भी आता है और ये लोहे का जो पत्ती होता है दोस्तों ये भी आता है, ताकि इस ट्यूब में दोस्तों ये फंस जाता है, ताकि हमारा जो है EST का जो कैप है दोस्तों बाहर नहीं निकलना देता। देख सकते हो कैसे इसमें ग्रिप बना हुआ है। अब जिसको डाल लेंगे
सबसे पहले इसको काट लेंगे। काटते टाइम ध्यान रखना है कि ज़्यादा तार छोटी ना हो, अन्यथा जो है जब यहाँ पे ले जाओगे तो हमारा जो तार होता है दोस्तों सही तरीके से यहाँ पे नहीं पहुँचेगा। इसलिए जितना ज़रूरत है उतना ही काटें, ज़्यादा ना काटें इस तार को, अन्यथा जो है आपको EST भी बदलना पड़ सकता है नया, जब ज़्यादा काट देते हो तो इस तरह का जमूरी प्लास लेना है। इस तरह पकड़ के और इसको ऊपर की तरफ खींचोगे तो इस तरह हिसाब से इसको ये निकल जाएगा। निकलने के बाद दोस्तों जो हम यहाँ से काट देंगे। काटने के बाद हम तार को पीछे की तरफ खींचेंगे और कैप को पकड़े रहेंगे तो सही तरीके से ये निकल जाता है। तो ये जो है ये पुराने वाला कैप निकल गया है। और नया डालने के लिए सबसे पहले दोस्तों जो है ये देख सकते हो तार में कितना डस्ट है, इसको भी सही तरीके से पानी भिगो के कपड़े से इसको साफ़ कर लेंगे। और यहाँ का भी जो सिस्टम होता है हमारा जो कैप लगता है इसको भी सही तरीके से साफ़ सफाई कर लेंगे कुछ दूर तक, ताकि हमारा जो है यहाँ पर मॉइस्चराइज़र ना हो और करंट थोड़ी बहुत बाहर कैप से बाहर निकले तो हमारा चट चट का साउंड ना आवे। तो दोस्तों जैसे इसको निकाले पुराने वाला कैप को ऐसे ही पहना के और यहाँ से दोस्तों थोड़ी सा ऊपर नीचे चाड़ के और जमूरी प्लास के थ्रू हम यहाँ से निकाल देंगे तार को। अब ये जो नए वाला कैप है सही तरीके से निकल चुका है। अब जो है हम यहाँ पे इसको चिप के और सही तरीके से टांके से पक्का करके और जिस हिसाब से इसको ये फंसा हुआ था इसमें लोग पुराने वाला ऐसे इसमें फंसा देंगे। तो दोस्तों देख सकते हो हमने जो है अच्छे तरह से टाका मार के इसको पक्का कर दिए। और जो यहाँ जमूरी प्लास से इसको कस के दबा देंगे ताकि जो हमारा तार है सही से ये पकड़ बना ले, जो पत्ती लगा हुआ है। तो न्यू कैप डल के रेडी हो चुका है। अब जो है हम ट्यूब के अंदर जो है देख सकते हो इसके अंदर फंसाने का तरीका क्या है। तो दोस्तों इस हिसाब से इसको पकड़ेंगे, पकड़ लिए देख सकते हो। अभी इस साथ दबा के और ऐसे दोस्तों जो हम दोबारा दबा देंगे देख सकते हो। अब ये सही तरीके से पकड़ लिया है और जो कैप है इसका फैला देंगे चारों तरफ से। तो दोस्तों अब जो है नया कैप लग चुका है और जो अंदर का जो करंट बनता है और बाहर नहीं निकलेगा। यहाँ जो लीक था दोस्तों वो लीक नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ तक जो है समझ चुके हैं कि जब EST लीक हो जाता है इसका कैप तो कैसे बदल सकते हो। अब जो है अब फ्री सेट को दोस्तों बदल देंगे। यहाँ पे जो फ्री सेट लगता है 202 का होता है और वही सेम नंबर का हम बदल देंगे। तो दोस्तों 202 का फ्री सेट ले चुके हैं। तो दोस्तों फ्री सेट को डाल चुका देख सकते हो। अब इसको एक बार चालू करके और 100 वोल्ट पे दोस्तों जो है इसको घुमा के एडजस्ट कर ले। ज़्यादा नहीं, 100 वोल्ट बहुत होता है टीवी ऑपरेट होने के लिए दोस्तों। तो आप यही काम करें। कई बार क्या होता है कि डाल के छोड़ देते हो, हमारा जो सप्लाई होता है 100 से ज़्यादा निकलने लगता है। तो EST जो होता है या और भी सामान होता है ज़्यादा हीट होने लगता है। तो इसलिए जो है 100 वोल्ट अवश्य इसको सेट कर ले, मीटर से नाप ले। तो मीटर से चेक करने के लिए 100 वोल्ट का देख सकते हो ये DC रेंज है और ये AC रेंज है। तो हम DC रेंज में 250 के डाल देंगे और एक तार को जो होता है इसमें से निकल के जाता है, अर्थिंग बना रखे। अब टीवी बोर्ड में लाइट देते हैं और इसको देखते हैं हमारा जो फ्री सेट है 100 वोल्ट प्रॉपर सप्लाई निकलता है कि नहीं निकलता है। अगर नहीं निकलता तो पहले बताया हूँ कि आप इसको एडजस्ट करके कम बेसी कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा टीवी जो है ऑन हो चुका है फर्स्ट क्लास के देख सकते हो। अब जो है इसको चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए दोस्तों जो है आप डायरेक्टली ये हमारा जो है योक कॉइल है इसके ऊपर 100 वोल्ट का सप्लाई आता है, ये चेक कर लेंगे। तो दोस्तों देख सकते हो मीटर जो है 100 वोल्ट पूरा बता रहा है देख सकते हो। तो इस हिसाब से जो है फ्री सेट बदल के आप चेक कर सकते हो। अब जो दोस्तों इस टीवी में कोई कंप्लेन नहीं है देख सकते हो। हमारा EST जो है बिल्कुल साउंड नहीं मार रहा है, ना तो ये चटपट चटपट कर रहा है। तो दोस्तों ये खास तौर पर ध्यान रखें, जब भी सर्दी के मौसम हो या बरसात के मौसम हो उसमें जो है टीवी सिलेंडर पकड़ जाती है तो जो हमारा EST है दोस्तों हाई करंट सप्लाई निकालता है। इसलिए मॉइस्चराइज़र की वजह से जो हमारा है EST कैप सड़ जाता है और प्लस जो है चट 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 का साउंड आना स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह का जो शिकायत है जल्दी से जल्दी टीवी बनवाने की कोशिश करें, अन्यथा जो हमारा टीवी जो होता है दोस्तों गन स्पार्क होकर हमारा ट्यूब जो होता है दोस्तों ये ख़राब हो जाता है। ये खास तौर पर ध्यान रखें। तो दोस्तों वीडियो सही लगे तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य करना दोस्तों। अब इस टीवी को कस के और कस्टमर को दे देंगे।